हेलो मिस्टर फैजान, प्लीज पिक अप द कॉल। फैजान जी, कोई आपको तहे दिल से याद किया है। आप किस काम में व्यस्त हैं फैजान जी? कृपया जल्दी से फोन उठाइए और बात कर लीजिए। मिस्टर फैजान, प्लीज पिक अप द कॉल। कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं जी। जल्दी से फोन उठाइए, कोई बेसब्री से इंतजार कर रहा है आपसे बात करने के लिए। मिस्टर फैजान, प्लीज पिक अप द कॉल।